सो आज न्यू मंथ लग गया है। आज मैं आपको 5-6 चीज़ें बताऊंगा जो आज नई नई आई है। सो आज वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो हे गाइस, ये है मैं। तो आज मैं आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ जो मेरे घर में अभी अभी आया है। तो ये मेरा अभी नया पैरेट आया है और ये फीमेल पैरेट है। और वैसे तो मेरे पास पहले से ही था जो है ये जो सोया ही करता है। इस वजह से मैं एक को लेके आया, इसको हाथ में बिठाना सीखाऊंगा मैं, क्योंकि ये तो सीख नहीं रहा है। तो इसको घुमाया लाना पड़ा इसके चक्कर में, क्योंकि ये सीखता नहीं है। और ये अभी अभी आई है, इस वजह से थोड़ा सा अभी डरती है। इस वजह से अभी मैं बहुत ज़्यादा कुछ करता नहीं हूँ। देख सकते हो इसलिए भी इसको देख रही है। जब भी मैं इसको देखता हूँ ना तो ये मेरे को ऐसे प्यार से, तो मैं अब इसका 7 डेज का ट्रांसफॉर्मेशन करने वाला हूँ जो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है। सबसे पहले 7 डेज में मैं ये करूँगा कि अपन उसको हाथ पे ट्रेन करेंगे, हाथ पे बिठाना ट्रेन करेंगे। उसके बाद 7 डेज के बाद अपन देखेंगे कि इसको अपने क्या नाम है बोलना सिखाएंगे। अभी मैं 7 डेज में ट्राई करूँगा कि अगर 7 डेज में अगर बोलना सीख जाए, 7 डेज के अंदर बोलना भी सीख जाए और हाथ पे बैठना भी सीख जाए तो अच्छा होगा। इस 7 डेज का ट्रांसफॉर्मेशन बहुत अच्छा होगा उसकी ज़िंदगी। तो मैं ये बोलना चाहता हूँ 7 डेज का ट्रांसफॉर्मेशन अगर इसका ऐसा हो गया कि ये 7 डेज के अंदर बोलना भी सीख जाए और अगर हाथ पे बैठना भी सीख जाए तो बहुत अच्छी बात होगी। तो ट्राई करते हैं। स्टेप लेके जाना, नहीं तो so